नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम है मुकेश और मैं आज फिर आ गया हूँ एक सोलो कैंपिंग करने। और आप तो देख सकते हैं यहाँ का नज़ारा कैसा है। और मैं हूँ, मेरा भाई है पीछे, आ जाओ भाई। और आप यहाँ से देख सकते हो कितना नज़ारा यहाँ का कितना अच्छा है। और बारिश का भी समय है, देख सकते हैं ऊपर बादल काले काले छा चुके हैं। तो गाइस फटाफट चलते हैं अब अपना कैंप वैम्प लगाने, तो वीडियो में बने रहना। ला तो थंबनेल खाली फोटो खींचेगा। फाइनली गाइस, तो लोकेशन पे हम लोग मैं अकेला पहुंच चुका हूं और मेरा भाई अभी तक चला गया घर। और घर यहाँ से हमारा 2-3 किलोमीटर दूर है। तो गाइस फाइनली गाइस, जो आनंद जीवन का सुकून है यहाँ पर धरती के किसी कोने में भी नहीं है। तो गाइस देख सकते हो हमारा लोकेशन यहीं पे है और यहीं पे हम अपना टेंट और कैंप लगाएंगे। तो गाइस वीडियो में नए हो तो वीडियो को सब्सक्राइब कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को लाइक भी कर देना। तो गाइस फटाफट से अपना हम कैंप लगाते हैं। तो गाइस वीडियो में बने रहें।
गाइस यहाँ पर जो देख सकते हैं हमारा टेंट कैंप जो है रेडी हो चुका है और अब यहाँ पर बहुत तेज़ हवा चल रही है। तो गाइस अब खाने पीने का कुछ व्यवस्था करते हैं।
चुपचाप आपण काय